Assalamu alaikum guys, this is Zain Naveed CZN, your own Harley vlogger. आज लाहौर में आफ्टर रेन्स इट वाज अ सनी डे और आज हम जाएंगे एशिया की पहली बाइक पे जो कि बहुत बड़ा रिवील हो रहा है टॉर्क मोटर स्पोर्ट्स की तरफ से एंड वी विल गो देयर एंड विटनेस दैट लाइव। आप सब लोगों के लिए भी एक सरप्राइज़ है जो कि अभी हमें भी नहीं पता किसी को और वो ऑन स्पॉट जाके रिवील होगा। बट मोस्ट प्रोबेबली व्हाट वी हर्ड जो हमारे सुनने में आया वो यही है कि ये एशिया का बिगेस्ट रिवील होने वाला है एंड इट्स द फर्स्ट बाइक इन एशिया सो फार। सो आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो कुछ भी हो सकता है। कुछ हमारे दोस्त हैं जो कि कराची से भी यहाँ आए हैं स्पेशली, और जो पाकिस्तान के इंपोर्ट के दादाबू हैं उनसे भी आपको मिलवाएंगे और उनका भी पॉइंट ऑफ व्यू लेंगे। सो लेट्स गो अहेड एंड गेट द कैमरा रोलिंग फॉर यू। Guys, finally we are on our way to Royal Swiss, which is opposite airport, जहाँ पे डॉट मोटरस्पोर्ट्स ने रिवील लॉन्च किया एंड सरप्राइज तो है। सो फार वी डोंट नो व्हाट बाइक इट इज़ बट इट्स अ बिग सरप्राइज। और उसी तरह ही आज मौसम भी लाहौर में एक सरप्राइज़ की तरह रेडी है, पता नहीं ये बादल कब बरस रहे हैं। सो लेट्स गेट द कैमरा रोलिंग फॉर यू ऑल। इस टाइम हम रिंग रोड लाहौर पे हैं एंड हम लोग जा रहे हैं स्विस होटल जहाँ पे बाइक का रिवील इवेंट हो रहा है और सारे दोस्त वहाँ पे हमें होपफुली आज काफ़ी अर्से बाद मिलेंगे। सो देखते हैं आगे मोटरसाइकिल क्या है। एशिया का सबसे पहला मोटरसाइकिल। आई एम हैविंग गूस पम्प्स और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। और लाहौर के जो सीन्स हैं, यू नो द ब्लू स्काइज, ये आप लोग देख सकते हैं। उस वाली बिल्डिंग में तो ये एयरपोर्ट से जब हम वापस निकलेंगे ना उस साइड का। कौन बोल रहे हैं? आ रहे हैं भाई साहब, नमाज पढ़ रहे हैं, फिर आ रहे हैं। तो गाइस डॉक्टर ज़शान, सनी भाई, फवाद फ्रॉम कराची, एवरीबॉडी इज़ हियर। बस अब हम एक दोस्त का वेट कर रहे हैं, वो नमाज ब्रेक पे, एंड देन वी विल वॉक ऑन। सो द मोटर डॉग इज हियर विद अस। नेक्स्ट वीक में जरा बादल बादल डॉक्टर साहब, आई गेस हमें भी कैसे है जी पूछ रहे हैं आगे You guys look, we are in the event. वही बुला रहा है नंबर मेरे पास है वही है This is the guy I'm telling you guys. So guys, we are here at the event and I was just waiting for the music to get turned off because of the copyright strikes and issues. But अब हम event पे आ चुके हैं and there you see the box जिसके अंदर you guys can see कि सारा जो surprise है एशिया का first bike that is in that box guys. तो अभी थोड़ी देर उसको unveil करेंगे जब ये लोग, तो फिर I'll show you guys what it is, and this is going to be one of the biggest reveals of Pakistan. And हाँ जी, बुलाएं तो ये वाली साइड ले लो ना, ये वाली साइड ये शॉर्ट नोटिस के ऊपर हमारे पास आए हैं। थैंक यू सो मच वंस अगेन। और मैं कॉन्ग्रेचुलेट करूंगा टीम डॉग मोटर स्पोर्ट्स को कि विद इन 2 मंथ्स इन्होंने दो बाइकें थी, बहुत ही ज़बरदस्त बाइक पाकिस्तान में इंपोर्ट की है और उनको रिवील भी किया और इतनी ज़बरदस्त सेरेमनी भी की। तो अभी आज से तकरीबन 1 माह पहले आपने देखा होगा कि पाकिस्तान के अंदर दो बहुत ही ज़बरदस्त बाइक्स आई 2025 डुकाटी में निकले ग्रीन ओवर टेस्ट, और दोनों बाइक्स ही अल्हम्दुलिल्लाह आने से पहले सेल हो गए थे और बहुत ही सेरेमनी मैनेज हुई थी। और हम लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि उसके 1 माह बाद मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ा एशिया का सबसे बड़ा सरप्राइज हमें वो पाकिस्तान पहुंचेगा। एंड आई एम रियली हैप्पी
for Tork Motorsports और Tork Motorsports की पूरी टीम जिसमें सही भाई साहब, फवाद नईम भाई, सही भाई, ये सब शामिल हैं और they are doing a wonderful job. तो इससे पहले कि हम लोग आज इस बाइक को रिवील करें, आई वुड रिक्वेस्ट मिस्टर सनी बाबी कि वो एक मिनट के लिए स्टेज पे रहें और शायद आप लोगों को एक थोड़ा सा हिंट भी दें कि हम कौन सा बाइक हम लोग रिवील करने लगे हैं और थोड़ा सा अपने ख्याल के इजहार करें. राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर सनी. अस्सलाम जी, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ज़्यादा बोल के क्या काफ़ी देर से आप लोग आए हुए हैं. तो आज जो बाइक हम रिवील करने वाले हैं बेसिकली ये एक ड्रीम था कौन का मेरा, हम सारी टीम का के पाकिस्तान में आए और इस बाइक को लाने के लिए हम काफ़ी अच्छे से कोशिश कर रहे थे और अल्लाह ताला का शुक्र है कि आज वो दिन आ गया. अगर और मैं इंशाल्लाह ताला मुझे पूरी उम्मीद है कि जब ये बाइक रिवील होगा और आप लोग भी देखेंगे तो जितने भी बाइकर्स यहाँ पे बैठे हैं इन सब को भी ड्रीम होगा कि पाकिस्तान में ये बाइक आता है. थैंक यू सो मच. फवाद भाई कह रहे मैंने फवाद भाई गुलाम सही भाई को बुलाओ. आज के हमारे जो स्पॉन्सर हैं वो हैं शेल और मैं स्पेशल रिक्वेस्ट करूंगा मिस्टर मॉस से कि वो यहाँ पे आए और हमसे थोड़ी सी बात करें और आप लोगों के लिए सरप्राइज भी है शेल की तरफ से, तो वो भी मिस्टर मॉस. Thank you so much for taking us to definitely and you would share The OG bikers of Pakistan. progression जो हमने पावर टेक्नोलॉजी में लेके आए हैं. It's not just fuel but ये टेक्नोलॉजी driven और टेस्टिंग और डिजाइनिंग से बाइक की ऐसा टेस्टिंग है. वो लोग जिनको आज भाई की आज है वो बाइकर्स जो यहाँ पे मौजूद हैं, शेल उन सब बाइकर्स को वन फुल टैंक ऑफ फ्यूल दे रहा है आज. So guys, if you want your fuel tank to be full, go to Shell. मार्केट के अंदर बहुत जबरदस्त और असली कार मिलती है और दूसरी चीज़ ये कि जितनी भी नई कार आती हैं उनका हमें रिव्यू देखने को मिलता है और एक ऑनेस्ट रिव्यू देखने को मिलता है और उससे हमें बहुत कुछ सीखने का मौका भी मिलता है. तो थैंक यू सो मच, व्हाट यू आर डूइंग इज एक्सेप्शनल. तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा सुनील भाई को कि 2 मिनट हमें स्टेज पर दें. सुनील भाई प्लीज. अस्सलामुअलैकुम. काफी बुजुर्ग चेहरे मेरे साथ हैं. एंट्री में मिले तो जिनसे जी गुजरे के सबको मैंने एक दफा सलाम कह लेते हैं. बहुत शुक्रिया आप सबके इनवाइट करने का. एंड अगेन टुडे इज आल्सो स्पेशल डे फॉर पार्किंग. सिमिलरली क्राउड के लिए भी बड़ा स्पेशल डे है और ये हमेशा हमें नाइस करते रहते हैं डिफरेंट बाइक से. मैं तो बुजुर्ग कैटेगरी में आ गया हूँ तो बाइक की पिछली सीट में भी बैठता हूँ, कभी बैठता तो आगे कुर्सी पर बैठता हूँ और देखते हैं कि आज क्या बाइक रिवील करते हैं. लेकिन सबके लिए एक ही मैसेज है, जिंदगी में राइड करें, सेफ्टी के साथ करें क्योंकि बहुत जिंदगी है तो सारा कुछ है और मिलके देखते हैं कि क्या आप सरप्राइज लेके आए. वंस अगेन थैंक यू फॉर इनवाइटिंग बहुत बहुत मोबाइल को आपको और आपकी टीम. थैंक यू. Now this one, let's see. I am very excited. So let's see कि कौन सा बाइक है. प्लीज मैं रिक्वेस्ट करूँगा टीम कॉल को कि प्लीज आप लोग स्टेज पे आए और इस बाइक को अंदर. Guys, जिन्होंने बाइक किसी से खोलनी है उसको. Let's go. So guys, this is going to be a memorable reveal with OG. आप नहीं था मेरे ख्याल में जितने भी पाकिस्तान के अंदर बाइकें हैं उन सब का एक ड्रीम बाइक ही है और आई एम वेरी एक्साइटेड एंड होपफुली जो भी बाइक देगी मतलब आप लोगों को सुनील भाई मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ हमें स्टेज पे ज्वाइन करें और हेल्प करें बाइक को रिव्यू करने.
3, 2, 3. बहुत खूबसूरत है वैसे ब्यूटी So guys, इवन पे रोटी खुल गई है, रोटी खुल गई है। So guys, this was the event for today for the launch and the reveal event of Onari. See you next time. Peace out.